हेलो फ्रेंड्स, प्रदीप इलेक्ट्रॉनिक वर्क में आपका स्वागत है। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, आज हमारे पास एक सीलिंग फ़ैन रिपेयर के लिए आया है। ये जो फ़ैन है, इसमें प्रॉब्लम जो आ रही थी हमारी कि इसे जब ऑन करते थे फ़ैन को, तो इसमें से हल्की हल्की हमिंग की आवाज़ आती थी और जो पंखा है वो चल नहीं पा रहा था। तो कस्टमर के घर से हम खोल कर लेके आए इसको। फिर हमने अपनी शॉप पर आकर चेक किया इसे, तो हमें पता चला कि इसका जो यहाँ पर जो 3 वायर दिख रहे हैं, तो एक कॉमन है, एक रनिंग और स्टार्टिंग। तो हमारा इसमें कॉमन से स्टार्टिंग पे तो बता रहा था कंटिन्यूटी, लेकिन कॉमन से रनिंग पे नहीं बता रहा था। इस वजह से पंखा चल नहीं पा रहा था। तो फिर हमने शॉप पर लेकर आया है, इसे हमने खोल रखा है पंखे को। तो ये जो हमने पंखे का स्टेटर निकाल रखा है, ये जो पंखा है हमारा, ये एल्यूमिनियम वाइंडिंग में है, कॉपर में नहीं है। तो अक्सर एल्यूमिनियम वाले पंखे में इस टाइप की प्रॉब्लम आती है। तो कस्टमर ने बताया काफ़ी दिनों से बंद था पंखा। फिर उसके बाद उन्होंने चालू करके देखा तो चालू नहीं हुआ हमारा। तो अक्सर ये जो प्रॉब्लम आती है हमारी एल्यूमिनियम वाइंडिंग वाले पंखे में, हमारी वाइंडिंग तो बिल्कुल ठीक रहती है। आप जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, वाइंडिंग एकदम फ्रेश है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसकी ज़्यादातर जो प्रॉब्लम आती है हमारी, ये जो हमारे लीड कनेक्शन किए हुए रहते हैं, यहाँ से जॉइंट जो रहते हैं हमारे, ये जो वायर के यहाँ पे जॉइंट रहते हैं, यहीं से हमारी प्रॉब्लम ज़्यादातर आती है। इस वजह से हमारा पंखा बंद हो जाता है। तो आज हम इस पंखे को रिपेयर करने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, ये जो पंखा है हमारा, ये 12+12 कॉइल वाला पंखा है और इसकी स्टैंपिंग की साइज़ जो है वो हमारी 12 mm है। तो चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ आखिर इसमें जो प्रॉब्लम क्या है। तो इस पंखे में से हमारे 3 वायर निकले हैं, इसमें कॉमन अंदर से ही बनाया गया है। तो ये जो दिख रहा है, ये वाला रेड वाला वायर, ये हमारा कॉमन है, और ये जो ग्रीन वाला दिख रहा है ये हमारा रनिंग है, और ये ब्लू वाला हमारा स्टार्टिंग है। तो चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो मैंने लगा दिया इसे सीरीज पर अपनी टेस्टिंग लीड को, और हम कॉमन से स्टार्टिंग को चेक करेंगे। तो देखिए हमारा कॉमन से स्टार्टिंग बता रहा है। अब कॉमन से रनिंग को चेक करेंगे, तो रनिंग पे हमारा नहीं बता रहा है। अब रनिंग और स्टार्टिंग को एक बार लगा कर चेक करेंगे, तो यहाँ पर भी हमारा नहीं बता रहा है। एक बार बॉडी शॉट चेक कर लेंगे। तो एक वायर लगाया हमने बॉडी पर, अब बारी बारी से तीनों वायर पर लगा कर देखेंगे, तो बॉडी शॉट नहीं है। तो इसका मतलब है फ्रेंड्स कि हमारे जो प्रॉब्लम है हमारी वाइंडिंग में भी हो सकती है, या फिर हमारे कनेक्शन जुड़े हैं इनमें भी हो सकती है। तो वाइंडिंग तो देखने में एकदम बिल्कुल फ्रेश लग रही है। तो ये प्रॉब्लम ज़्यादातर हमारे इस जॉइंट से आती है। तो हमें ये जो 3 लीड निकली हुई है, हमें दोबारा से निकालनी होंगी, पर इसे कट करने से पहले हमें एक टेस्टिंग और करनी होंगी। तो जैसे कि आप जानते हैं कि अंदर वाली हमारी स्टार्टिंग की कॉइल होती है, बाहर वाली हमारी रनिंग की कॉइल होती है। तो यहाँ पर हमारे 3 वायर निकले हुए हैं। तो जैसे कि यहाँ पर हमारे 3 लूप निकले हुए हैं, यहाँ पर 1 2 3। तो ये वाला हमारा रनिंग में गया हुआ है, ये देखिए ये रनिंग में गया हुआ है। तो ये हमारा रनिंग का वायर है जो ग्रीन वाला, और ये हमारा स्टार्टिंग में गया हुआ है सिंगल वायर। तो ये हमारा ब्लू वाला स्टार्टिंग का है, और ये जो रेड वाला है, ये देखिए रनिंग में भी गया हुआ है और स्टार्टिंग में भी गया हुआ है। इसका मतलब ये कॉमन वायर है जो हमारा रेड वाला वायर है। तो हमें एक टेस्टिंग और करनी होगी, या तो हमारे वाइंडिंग में प्रॉब्लम है इस कंडीशन में, या फिर हमारे इस जॉइंट में प्रॉब्लम है। तो हमें इसे कंफर्म करने के लिए क्या करना होगा, तो जैसे कि हमारे इस वायर में कंटिन्यूटी नहीं बता रही थी ग्रीन वाले वायर में, तो ग्रीन वाला वायर कहाँ गया हमारा, यहाँ पर इस वाली कोयल में गया है। तो इस कोयल को हम हल्का सा स्क्रैच कर देंगे। देखिए मैंने यहाँ हल्का सा स्क्रैच कर दिया है, देखिए मैं हल्का सा स्क्रैच किया, ज़्यादा नहीं करना है, हल्का सा, ताकि हमारी टेस्टिंग हो सके, बस इतना। तो हमने स्क्रैच कर दिया है। अब हम जो है
सीरीज का एक बार ग्रीन वायर पर लगा के देखेंगे और एक बार यहाँ स्क्रैच किया यहाँ लगा कर देखेंगे। अगर हमारा बल्ब जल जाता है तो इसका मतलब यह है कि इस वायर का कनेक्शन कम सही है इस जॉइंट में से। अगर वायर नहीं कनेक्शन यानी बल्ब हमारे सीरीज का नहीं जलता है तो प्रॉब्लम इसी वायर में है। अगर यहाँ पर लगाने पर और कॉमन पर लगाने पर हमारा सीरीज बल्ब ग्लो हो जाता है हल्का सा, तो इसका मतलब है कि कॉमन से लेकर हमारी ये वाली वाइंडिंग से लेकर यहाँ तक के कनेक्शन बिल्कुल ओके है, प्रॉब्लम हमारे इस ग्रीन वायर में है। या फिर ऐसा होता है कि ग्रीन वायर से हमारा कंटिन्यूटी बताती है और कॉमन से हमारी मतलब कॉमन से ये, फिर अगर हमें कॉमन का पता लगाना है कि कॉमन में हमारी प्रॉब्लम है तो हमें इस कॉइल को स्क्रैच करना होगा। तो चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ एक बार। तो एक वायर मैं इस ग्रीन वायर पर अटका देता हूँ। तो देखिए एक वायर मैं ग्रीन वायर पर लगा रहा हूँ और एक वायर जहाँ स्क्रैच किया था वहाँ पर। तो देखिए कोई भी स्पार्किंग नहीं हो रही है। एक वायर हम अब कॉमन पर लगाएंगे जो रेड वायर है और यहाँ पर लगाएंगे तो देखिए स्पार्किंग हो रही है। इसका मतलब यह है फ्रेंड्स कि प्रॉब्लम हमारी ये जो ग्रीन वाला वायर की जॉइंट है यहाँ पर ही है। तो अगर हम ग्रीन वाले वायर को यहाँ से जो है फिर से निकाल देंगे या फिर से जॉइंट को खोलकर फिर से लगा देंगे तो हमारा पंखा चल जाएगा। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। क्यों नहीं करना है वो भी बताता हूँ मैं आपको। अगर हम सिर्फ एक ही वायर को दोबारा से जो जॉइंट को फिर से कंप्लीट करके निकाल देंगे तो हमारी कंटिन्यूटी तो बता देंगे, पंखा भी चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन दिक्कत कब होंगी, इसमें दिक्कत होंगी बाद में। क्योंकि अगर हम एक ही वायर को रिपेयर करेंगे तो हो सकता है दूसरे वायर में बाद में प्रॉब्लम आ जाए, तीसरे वायर में आ जाए। इसलिए हम क्या करेंगे, तीनों ही वायर को काट कर दोबारा से फिर से इसकी लीड निकालेंगे, तीनों ही वायर को नया कर देंगे, जिससे कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो कम्प्लीटली सॉल्व हो जाएंगी। तो हमें तीनों वायर को काट कर दोबारा से निकालना होगा। तो मैं तीनों ही वायर को यहाँ से कट कर देता हूँ नज़दीक से। तो ये वायर हमारे हार्ड हो जाते हैं तो हमारे इससे दोबारा यूज़ में नहीं होंगे। तो हम इन वायर को अलग ही निकाल देते हैं, इसमें हम नए वायर लगाएंगे। अब ये जो हमारे स्लीव है इनको हम आराम से निकाल कर ये जो हमारे कनेक्शन है इन्हें बाहर निकालना होगा। तो देखिए हमने कनेक्शन को जो है बाहर निकाल दिया है। तो ये हमारा जो रनिंग वायर में कनेक्शन जुड़ा हुआ था उसमें था ये। तो देखिए किस टाइप से इस वायर में कार्बन आ चुका है और आप इसमें भी देख पा रहे होंगे किस टाइप से कार्बन आया हुआ है। तो एल्यूमिनियम वाले पंखे में हमारी ज़्यादातर यही दिक्कत आती है कि जो हमारे जॉइंट होते हैं वहाँ पर कार्बन आ जाता है और हमारा जो पंखा है जो वाइंडिंग हमारी डिस्कनेक्ट हो जाती है और पंखा बंद हो जाता है हमारा। तो हमें इस वायर को फिर से साफ़ करके फिर से दोबारा से नए कनेक्शन करने होंगे। तो देखिए हमारे इस कॉइल से हमारा जो वायर है वो हमारा छोटा पड़ रहा है इस टाइप से। तो ये जो हमारा कॉइल है एंडिंग को कॉइल है, यानी जब वाइंडिंग करना स्टार्ट हुआ था तो इस कॉइल से वाइंडिंग करते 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 यहाँ पर एंडिंग हुआ है। तो हम इस वायर को एक टर्न जो है खोल लेंगे यहाँ से, जिससे कि हमारा जो वायर है वो लंबा हो जाएगा। तो देखिए मैं यहाँ से आराम से इसको यहाँ से इस तरफ निकाल लेता हूँ। तो देखिए ये हमारा वायर यहाँ से निकल नहीं पा रहा है यहाँ से। तो इस काम को जो काफ़ी आराम से करना होगा, नहीं तो हमारी वाइंडिंग अगर वायर हमारे टूट जाएगा तो हमारी वाइंडिंग ख़राब हो जाएंगी। तो हमें इससे थोड़ा सा यहाँ से थोड़ा सा गैपिंग बनाना होगा। तो गैप बनाने के लिए मैं ये चिमटे को यहाँ से हल्का हल्का इसमें गैप बनाऊँगा चिमटे से, जिससे कि हमारा जो ये वायर है इस तरफ आ सके। तो देखिए मैंने इस वायर को इस तरफ निकाल कर और सभी वायर को स्क्रैच भी कर दिया है, साफ़ कर दिया है। अब हमें यह चेक करना होंगे कि हमारी वाइंडिंग ठीक है या नहीं, और बॉडी शॉट भी चेक करना है साथ में।
तो देखो हमारे 4 सिरे निकाल दिए मैंने। ठीक, अब चलिए हम वाइंडिंग को चेक कर लेते हैं, वाइंडिंग चाहिए नहीं हमारी। तो ये लगाया मैंने सीरीज में। तो ये रनिंग का एक वायर है हमारा, और ये तो देखिए हमारी जो रनिंग वाइंडिंग चालू बता रही है, और स्टार्टिंग तो पहले से ही चालू थी, स्टार्टिंग भी बता रही है। अब बॉडी शॉट चेक कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक सॉफ्टिंग के ऊपर लगाया, और सभी वायरों को इस टाइप से टच करके देखना है कि हमारा जो बॉडी शॉट तो नहीं आ रहा है। तो नहीं है हमारा बॉडी शॉट, तब हम इनके कनेक्शन कर देंगे। तो जैसे कि हमारे ये 2 वायर कॉमन में लगे हुए थे, तो हम इन दोनों को कॉमन बनाएंगे और इसको स्टार्टिंग और इसको रनिंग में लगाएंगे। तो इसके ऊपर मैं लगा देता हूँ स्लीव। तो देखिए हमने चारों वायर में स्लीव डाल दी है। अब हम कनेक्शन करने के लिए यहाँ पर हम 3 कलर के वायर का यूज़ कर रहे हैं, येलो, रेड और एक ब्लैक। तो जो हम रेड वाला वायर कॉमन के लिए यूज़ करेंगे, और येलो वाला हम स्टार्टिंग के लिए यूज़ करेंगे, और जो ब्लैक वाला वायर है हमारा उसको हम रनिंग के लिए यूज़ करेंगे। अब हम तीनों वायर को छील कर जो है इकट्ठा करके इस सॉफ्टिंग में से नीचे की तरफ निकाल देंगे। तो इस टाइप से एक साथ मिलाकर, तो जो हमारा होल है यहाँ पर देख लेते हैं हम। ये जो होल है हमारा, इसके बराबर में हम सीधा डालेंगे यहाँ से। तो ये देखिए बड़ी आसानी से हमारा वायर जो है यहाँ से बाहर आ गया। तो देखिए हमारे तीनों वायर जो है यहाँ से बाहर आ गए हैं। अब ये जो तीनों वायर है इनको एक बार इस टाइप से कट कर देना है, और इसमें हम 3 नंबर स्लीव डाल देंगे। ये जो दोनों हमारे वायर जो है, एक रनिंग और स्टार्टिंग, इन दोनों को मिलाकर हम कॉमन बना देंगे। दोनों को मिला देते हैं हम। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने तीनों वायर को है स्लीव लगाकर लपेट भी दिया है, देखिए आप। तो ये जो हमारा पंखा एल्युमिनियम का है, तो इस पर जो है सोल्डरिंग नहीं हो पाएंगी। तो अगर आपका पंखा कॉपर में है तो आप इसके ऊपर सोल्डरिंग कर दीजिए। हाँ, अगर एल्युमिनियम पे भी सोल्डरिंग हो जाती है, उसका एक अलग से पेस्ट आता है जिसे लगाकर हम एल्युमिनियम पर सोल्डरिंग कर सकते हैं, पर वो मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, तो मैं इस पर सोल्डरिंग नहीं कर रहा हूँ। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, एल्युमिनियम के पंखे पर काम करते समय आपको काफ़ी सावधानी से काम करना होगा, क्योंकि जो एल्युमिनियम का वायर जो होता है वो काफ़ी नाजुक होता है, वो जल्दी टूट जाता है। तो एल्युमिनियम के पंखे पर काम करते समय काफ़ी केयरफुली होकर आराम से काम करें, एकदम प्यार से। नहीं तो अगर हमारा वायर टूट जाएगा तो हमारा पंखा जो है बेकार हो जाएगा, वाइंडिंग बेकार हो जाएंगी। तो अब हम इसके ऊपर स्लीव को चढ़ाकर यहाँ पर धागा बांध देते हैं। तो देखिए हमने स्लीव को अच्छे तरीके से बांध दिया है, और नीचे में एक पेपर भी लगाया है, ताकि हमारा जब कभी अगर स्पार्किंग होती है यहाँ पर, या हमारी लीड शॉर्ट होती है, या फिर हमारी स्लीव जल जाती है, या फिर हमारे जॉइंट में कुछ भी प्रॉब्लम होने से यहाँ पे जो आग लग जाती है, तो हमारी नीचे वाली कॉइल जो है, इस स्लीव के नीचे वाली कॉइल वो ख़राब ना हो, इसलिए हमने यहाँ पेपर भी लगाया है। तो चलिए मैं अब आपको चेक करके दिखाता हूँ कि हमारे जो काम है वो सक्सेस हुआ कि नहीं।
तो चलिए मैं सीरीज से आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो ये रेड वाला हमारा कॉमन है, तो कॉमन से स्टार्टिंग पर तो देखिए बता रहा है कॉमन से रनिंग पर, ये भी बता रहा है। बॉडी शॉट चेक कर लेते हैं, तो बॉडी शॉट भी नहीं आ रहा है। इसका मतलब हमारा काम जो है बिल्कुल ठीक है। रनिंग और स्टार्टिंग पर लगाना पर हमारा बल्ब जो है काफ़ी डिम जल रहा है। तो हमारा जो पंखा है, जो हमारे ये वाली जो प्रॉब्लम थी वो तो अब सॉल्व हो चुकी है। अब इसे फिटिंग करना है हमें। तो अब हमारा स्टार्टर तो बिल्कुल ओके हो चुका है। अब जो है हमें जो पंखे में जो बेयरिंग है इसमें देख लेना है कि ग्रीस व्रीस है कि नहीं। तो मैंने इसे खोल कर देखा था, इसमें ग्रीस है ऑलरेडी, तो मैं इसमें ग्रीसिंग नहीं करने वाला हूँ। नीचे वाले बेयरिंग में भी देख लेंगे। अगर बेयरिंग में आवाज़ है तो बेयरिंग चेंज कर दे आप, अगर आवाज़ नहीं है तो ग्रीसिंग करके फिटिंग कर दे। और हम इसकी सॉफ्टिंग को भी देख लेंगे, अगर सॉफ्टिंग वगैरह कटी होंगी तो उसे भी हम ठीक कर देंगे। तो मैं इसे साफ़ कर लेता हूँ फ़िलहाल। ये सॉफ्टिंग हमारी काफ़ी काली काली हो गई है। तो इस पंखे में जो है मैंने पिछले सीज़न में ही बेयरिंग और इसका कैपेसिटर चेंज किया था। तो मैंने बेयरिंग को खोल कर देखा तो बेयरिंग में ग्रीस है हमारे, इसलिए मैं ग्रीस नहीं कर रहा हूँ। और बेयरिंग भी हमारे एकदम ओके है। जब ये पिछली बार रिपेयर के लिए आया था ये पंखा हमारे पास, तो इसमें कैपेसिटर और बेयरिंग का प्रॉब्लम था, इसकी वाइंडिंग बिल्कुल ओके थी। तो मुझे लग रहा है नीचे वाली बेयरिंग जो है थोड़ी लूज है। मैं आपको तो हम इसमें थोड़ा डालकर देख लेते हैं नीचे वाली बेयरिंग में कितना लूज है। तो देखिए हल्का हल्का इसमें हमें पंच करना पड़ेगा, काफ़ी आसानी से निकल जा रही है। तो इसे हमें पंच करना होगा, फिर उसके बाद हमें फिटिंग करना होगा। तो मैं पंच कर लेता हूँ। तो हमारा सॉफ्टिंग ज़्यादा नहीं कटा है, तो हम इस सारी ब्लेड से इस टाइप से यहाँ पर पंच करेंगे, ताकि अगर ज़्यादा कटा होता हमारा सॉफ्टिंग तो हम इसमें छेनी से पंच करते। तो अभी मैं इस टाइप से पंच कर लेता हूँ, फिर उसके बाद लगा कर देखेंगे। अगर इससे हमारा टाइट हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो हम छेनी से पंच कर देंगे इसमें। तो हमने इसमें पंच कर दिया है। अभी हमारा जो बेयरिंग है, ये जो हमारा सॉफ्टिंग काफ़ी टाइट जा रहा है, ठीक है। तो अब हम कर देते हैं इसकी फ़िटिंग। तो अब हम सबसे पहले इसमें फिट कर देंगे ऊपर वाला कवर। तो ऊपर वाला कवर डालने के बाद आपको इस टाइप से दबा देना है, तो हमारा कवर जो है बैठ जाएगा। तो हमने नीचे वाले कवर में स्टार्टर को बिठा दिया है। अब इसमें लगा देंगे हम रोटर। तो रोटर को हमने अच्छे तरीके से साफ़ कर दिया है और दोनों कवर को भी अच्छे तरीके से साफ़ कर दिया है। इस रोटर को लगाने के बाद आपको ये ध्यान रखना होगा कि जो हमारा रोटर है और स्टेटर एकदम सेंटर में रहना चाहिए। तो देखिए एकदम सेंटर में हमारा, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि रोटर और स्टेटर की सेटिंग जो है एकदम परफेक्ट होनी चाहिए, नहीं तो हमारे पंखे की स्पीड नहीं बनेगी, पंखा गर्म होगा, पंखा जल भी सकता है। तो आपको स्टेटर रोटर को अच्छे से बिठाना है एकदम सेंटर में। अब रोटर में ये स्टेटर में रोटर को डालने के बाद आपको इस टाइप से घुमा कर देख लेना है, एकदम फ्री चलना चाहिए यहाँ पर। अगर आपका रोटर अगर फंसेगा इसमें तो फिर आपका पंखा जो है अटक अटक के चलेगा, जाम चलेगा। तो आपको इस बात का भी ध्यान रखना है। अभी लगा देना है इसमें स्प्रिंग। तो देखिए खोलने से पहले, पंखे को खोलने से हमने यहाँ पर मार्किंग कर दिया था। तो आपको मार्किंग से मार्किंग मिलाकर आपको इसको फिट कर देना है। तो देखिए ये हमारी मार्किंग थी यहाँ पर इस टाइप से। तो हमने पंखे को फिटिंग कर दिया और हमारा पंखा एकदम फ्री है। तो अब हम करेंगे इसके कनेक्शन। तो अब हम करेंगे इसके कनेक्शन। तो कनेक्शन किस टाइप से करना है आपको, तो कई भाई लोग क्या होते हैं, कई लोग
अपना पंखे का कैपेसिटर चेंज करने के लिए वायरिंग तो खोल देते, लेकिन उन्हें वायरिंग करना नहीं आता। तो अगर आपके पंखे में इस टाइप की इस कलर के वायर निकले हुए, पीले, लाल और ब्लैक, काला कलर का, तो ये 2 हमारे कैपेसिटर के वायर है। तो हमारा जो रनिंग और स्टार्टिंग जो है, उनमें हमें कैपेसिटर के वायर जोड़ना है। तो जैसे कि हमने वायरिंग निकाली है, हमारा जो रेड वाला एक कॉमन है और ये जो येलो वाला हमारा स्टार्टिंग है और ब्लैक वाला हमारा रनिंग है। तो हम कॉमन को अलग रखकर कैपेसिटर के दोनों वायर को रनिंग और स्टार्टिंग के साथ जोड़ देंगे। कुछ इस टाइप से। तो हमने कैपेसिटर के वायर जोड़ दिए रनिंग और स्टार्टिंग के साथ। अब जो हमारा 220 वोल्ट इनपुट जो एसी वोल्टेज के कनेक्शन होंगे, इस लाइट के कनेक्शन होंगे, वो हमारा एक तो रेड पर जाएगा और एक हमारा इस ब्लैक वाला यानी रनिंग पर जाएगा। तो चलिए मैं इस वाले को लगाऊंगा, यहाँ इस कनेक्टर में लगाना होगा हमें इस वायर को। तो मैं सबसे ऊपर लगाऊंगा रेड को, ये वाला को, बीच में लगाऊंगा मैं येलो वाले को जिसमें कोई भी कनेक्शन नहीं होगा, जो स्टार्टिंग का है, और नीचे लगाऊंगा मैं ब्लैक वाले को। तो मैं लगा लेता हूँ। तो देखिए मैंने कनेक्शन कर दिया है, रेड वाले को ऊपर लगाया है, येलो वाले को बीच में और ब्लैक वाले को नीचे। तो चलिए मैं अब आपको चलाकर दिखाता हूँ। तो मैं पहले इसे सीरीज लाइन से चला रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा पंखा जो है काफ़ी अच्छी तरीके से चल रहा है, कोई भी साउंड वगैरह भी नहीं है। तो जो हमारा पंखा है वो कम्प्लीटली रिपेयर हो चुका है। तो फ्रेंड्स, अभी जो गर्मी स्टार्ट हो रही है, तो आगे चल के हमें जो है ज़्यादातर पंखे रिपेयरिंग की, कूलर वगैरह की ही वीडियो आपको मिलेंगी। तो फ्रेंड्स, आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी? वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर दीजिए, ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच करने के लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, धन्यवाद।